एमसीबी जिले में योजना के नाम पर भ्रष्टाचार देखने को मिला है। सड़कों के निर्माण पर पलीता लग रहा है और अधिकारी गुणवत्ता विहीन सड़क का निर्माण करा रहे हैं। सड़क निर्माण के नाम पर ठेकेदार यहां पर कमाई कर रहे हैं। संबंधित विभाग के अधिकारी यहां पर ध्यान भी नहीं दे रहे हैं। जिले में पीएमजीएसवाई के तहत बन रही 103 सड़कें हैं, जिनमें से गुणवत्ता विहीन सड़कें जो हैं वो सामने आ रही, तस्वीरें सामने आ रही है। आप देख सकते हैं कि जो यहाँ सामग्री यूज की गई है वो कितनी बुरी क्वालिटी की है। और एमसीबी जिले से ये तस्वीरें सामने आ रही है जहां सरकारी योजनाओं के नाम पर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। और खबर पर अधिक जानकारी के लिए मेरे साथ अविनाश चंद्र जुड़ चुके हैं। अविनाश, एमसीबी जिले में योजनाओं के नाम पर भ्रष्टाचार हो रहा है, तस्वीरें सामने आ रही है, जिससे साफ समझ में आ रहा है कि सड़कों की जो क्वालिटी है वो बेहद ही दुर्गम है। जी चिराग जी, इसमें बताना चाहेंगे कि पीएमजीएसवाई की जो ये सड़कें हैं जर्मन योजना के तहत बढ़ रही हैं, केंद्र सरकार की योजनाओं के तहत ये कह सकते हैं कि महत्वाकांक्षी योजना है। लेकिन सबसे बड़ी विडंबना की बात कहेंगे कि 103 सड़कें जिले में बढ़ रही हैं। जनकपुर भरतपुर की यदि बात की जाए तो वहां पर 65 सड़कें बढ़ रही हैं, लेकिन गुणवत्ता विहीन और घटिया निर्माण सड़क 4 से 5 दिन में ही निर्माण के बाद उखड़ने लगती है। सबसे बड़ी बात आती है यहाँ पर कि जब वहाँ ठेकेदार जो है और पीएमजीएसवाई के इंजीनियर या अधिकारी हैं, आखिर इस पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं? या तो सीधा सीधा मोटी कमाई की बात होती है या कमीशन की बात होती है। यही कारण है कि जिले की अधिकांशता सड़कें जो बन रही है वो घटिया निर्माण की भेंट चढ़ रही है और संबंधित अधिकारी भी इस पर कोई संज्ञान नहीं ले रहे हैं। हाल की बात की जाए कि 2-3 दिन पहले ही बनी सड़क जो है हाथ से पूरी गिट्टी बटोर ली जा सकती है, इतनी घटिया निर्माण की बढ़ रही है। जी चिरायु। जी अविनाश, वाकई जो है बेहद ही गंभीर मामला है जिस पर जांच होनी चाहिए। तमाम जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।